क्या आपने कभी ऐसा पक्षी देखा है जो लकड़ी के टुकड़े जैसा लगता है? पोटू नाम का यह पक्षी छुपने में उस्ताद है। इसका रंग और बनावट पेड़ की टहनियों से इतना मिलता जुलता है कि इसे देख पाना भी मुश्किल होता है। पोटू अपने बच्चों को अपने पंखों में छुपा कर रखता है ताकि वे सुरक्षित रहें। यह ज्यादातर रात में सक्रिय रहता है और अजीबोगरीब आवाजें निकालता है। इसकी आवाज पूरे जंगल में गूंजती है, जिससे कभी कभी डरावना माहौल बन जाता है। दिन के समय यह एक टहनी की भांति स्थिर बैठा रहता है, जिससे शिकारी इसे देख नहीं पाते। इसका भोजन छोटे जीव और कीड़े मकोड़े होते हैं। यह पक्षी दक्षिण और मध्य अमेरिका के जंगलों में पाया जाता है।